राधे राधे दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खास और एकदम यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। ये जो मटर की रेसिपी हम बनाने वाले हैं, इसका स्वाद इतना बढ़िया है कि आप बड़े बड़े होटल रेस्टोरेंट में जो खाने जाते हो उसका स्वाद भी फीका पड़ जाएगा इस मटर की नई रेसिपी के आगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये मैंने ताज़ा हरे मटर को छील लिया है और इनको धो लिया है साफ पानी से। मिक्सी के जार में हम 3 टमाटर काट कर डाल देंगे, साथ में हरी मिर्च और अदरक की कलियां, इनको मैं पीस लेती हूँ। तो चलिए मैंने इनको पीस लिया है और गैस पर मैंने पहले तेल गरम होने के लिए रख दिया था। इसमें जीरा और राई का तड़का लगाएंगे। उसके बाद में कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को चलाते हुए भून लेंगे हल्का ब्राउन होने तक। बहुत ही शानदार सी रेसिपी है और बनाना बहुत ही आसान है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना, सुपर टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया है और इनको भी अच्छे से भून लिया है। अब जो टमाटर का पेस्ट हमने रखा था वो ऐड कर दिया और इसको अच्छे से मिलाएंगे प्याज के साथ में। अब यहाँ पर थोड़े मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच लाल मिर्च, साथ में आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक आधा चम्मच है ये कुटे हुए मसाले, जो साबुत मसाले कूट के रखते हूँ मैं, वही ऐड किए हैं। स्वाद अनुसार नमक और यहाँ पर 1 चम्मच मैं कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करूँगी। ये तीखी नहीं होती लेकिन सब्जी का कलर बढ़िया आता है इससे। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हैं। और मसालों को अच्छे से मिलाएंगे चलाते हुए। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देंगे ताकि मसाले जले नहीं। तो इनको सबको बढ़िया से मिला लिया है। अब हम इसे ढक के रख देंगे। बीच में हम इसको चलाते रहेंगे, तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो जो मटर हमने छील के रखे थे वो डाल देंगे मिक्सी के जार में, साथ में अदरक की कलियाँ, वह थोड़े से धनिया पत्ते और धनिया के डंठल हैं वो ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ज़रूरत पड़ी तो हम बाद में पानी ऐड कर लेंगे। तो इसका मैंने बढ़िया से पेस्ट बना लिया है। इसको दरदरा बिल्कुल भी नहीं रखना, बारीक सा पेस्ट बनाना है मटर का। ये देखना एकदम स्मूथ सा पेस्ट हो गया है। बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है और टेस्ट बहुत ही गजब का है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। तो चलिए अब हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। तो एक साथ सारा बेसन नहीं ऐड करेंगे, ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे और बेसन को अच्छे से मिलाएंगे। दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर से करना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि मेरी आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। हल्का सा नमक ऐड किया है, तो हाथ से नहीं मिलेगा ये, क्योंकि इसमें लम्स रह सकते हैं बेसन के और हाथों से हम अच्छे से इसको फेंटेंगे। जैसे बड़ियाँ बनाते हैं या फिर दही बड़े बनाते हैं ना, तो उसको अच्छे से फेंटते हैं। जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतने बढ़िया बनेंगे। तो इस तरीके से ना बढ़िया से फेंट लेती हूँ मैं 3-4 मिनट इसको। तो एकदम ये हल्का सा हो जाएगा और बिल्कुल भी लम्स नहीं रहेंगे। ये देखना अच्छे से मिल गया ये। तो बैटर हमें इसी तरीके का चाहिए। इधर हमारे मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। देखना मसाले के ऊपर से तेल आ गया है। मसाले अच्छे से पक जाए ना तो सब्ज़ी टेस्टी बनती है। जब तक मसालों के ऊपर से तेल ना आ जाए तब तक उनको पकाना चाहिए, कोई भी सब्ज़ी बनाओ। ये देखना है अच्छे से बिल्कुल भी कढ़ाई के नहीं चिपक रहा, एकदम से इसने तेल छोड़ दिया है सारे मसालों ने। तो चलिए यहाँ पर अब थोड़ी सी कार्रवाई करते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा घी ऐड करूँगी। आप इसकी जगह कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और घी गर्म हो गया है, इसमें हींग ऐड कर देंगे। साथ में ये काली जीरी, जिसको कलौंजी बोलते हैं, जिसका इस्तेमाल अचार बनाने में किया जाता है, वही है ये। तो इनको भी थोड़ा सा भून लेंगे मीडियम आंच पर। गैस की फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करेंगे, नहीं तो मसाले तुरंत ही जल जाते हैं। बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर हम इनको भूनेंगे इस तरीके से चलाते हुए। मसाले अच्छे से भुन जाते हैं तो सब्ज़ी का कलर भी बढ़िया आता है और खाने में भी टेस्टी लगती है। तो चलिए मैंने इनको अच्छे से मिला दिया है। अब यहाँ पर 1 गिलास पानी का ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आएगी
और आप ज़रूर से ट्राई करना इस रेसिपी को। कोई भी खा के बता नहीं पाएगा कि ये किस चीज़ की बनी है। तो अब यहाँ पर कोई भी कटोरी ले सकते हैं आप। तो इसको पानी में मैंने भर के रख दिया। प्लेट को मैंने थोड़ा सा चिकना कर लिया है। अब सारी कोई मटर की जो हमने बैटर बनाया था ना, उसकी छोटी छोटी बड़ियाँ बना इस तरीके से डाल देंगे प्लेट में। तो मैंने छोटी प्लेट ली है, मेरे ध्यान नहीं रहा। तो आप अगर मटर ज़्यादा हो तो आप बड़े साइज़ की प्लेट लेना इसकी जगह पर। तो ये बैटर थोड़ा सा बच गया था तो मैंने ऊपर से और इसी के ऊपर से डाल दिया और इनको ढक के रख देंगे। 4-5 मिनट हम इसको इसी तरीके से पकाएंगे। वो बीच में एक बार चेक कर लेते हैं। तो इसको ना उंगली की सहायता से इस तरीके से हल्के हाथ से दबा के देखेंगे तो उससे पता चल जाएगा। अगर इनमें उंगलियों पे चिपक रहा है तो थोड़ा सा मुझे कमी लग रही है। थोड़ी देर इसको और पकाएंगे। 2-3 मिनट इसको ढक के रख दिया है और 2 मिनट हो गए हैं। चलिए इसको देख लेते हैं। तो ये अच्छे से पक गया है, मैंने इसको चेक कर लिया है। और ये पानी भी हमारा वेस्ट नहीं गया, ग्रेवी के लिए पानी भी इस्तेमाल हो गया है। तो कटोरी को हमने निकाल लिया है। ये एकदम सस्ते में महंगी रेसिपी बनकर तैयार हुई है। आजकल मटर भी बहुत सस्ते हो रहे हैं। ये देखना एकदम बढ़िया से भाप से ये पक गए हैं, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं। और ये थोड़े से ज्वाइंट हो गए तो मैं इनको अलग अलग कर ली हूँ। तो सारी बड़ियों को हम कढ़ाई में डाल देंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना, एकदम टेस्टी है। प्लेट पर भी बिल्कुल भी नहीं लग रहा। तो इनको अच्छे से मिला देंगे। अब इसको हम ढक के रख देंगे और 4-5 मिनट इसको और पकाएंगे। 2-3 मिनट हो गए हैं, बीच में इसको फिर से चला लेंगे। कितना प्यारा सा कलर आया है। कोई भी खा के बता नहीं पाएगा कि ये किस चीज़ की बनी है। मेरे बच्चों को तो पता ही नहीं चला कि ये किस चीज़ की सब्ज़ी है। और जब मैं बना रही थी तो घर पे कोई था भी नहीं, तो किसी को नहीं पता चला कि ये सब्ज़ी किस चीज़ की है। और इतनी टेस्टी लगी सभी को। ये आप रोटी पूड़ी पराठा या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। साथ में मैं थोड़ा सा घी ऐड करूँगी क्योंकि इसमें मिर्ची ज़्यादा हो गई है। और घी डालने से ना टेस्ट भी अच्छा आता है सब्ज़ी में ऊपर से। और इनको अच्छे से मिलाएंगे, थोड़ी देर और पकाएंगे। अब यहाँ पर हरा धनिया पत्ते ऐड कर देंगे ताकि सब्ज़ी देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में तो है ही टेस्टी। उम्मीद है दोस्तों आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। ज़रा सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताना और लाइक ज़रूर से कर देना। तो चलिए हमारी गर्मा गर्म मटर की रेसिपी तैयार है। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।